ये HP का डेस्कटॉप है और इसमें प्रॉब्लम जो आ रहा है वो देख सकते हैं। यहाँ पे पावर दिया हुआ है, मॉनिटर में ऑरेंज लाइट जल रहा है, दोनों तरफ पावर दिया हुआ है। ये पावर बंद कर देते हैं। अब उसके बाद फिर ऑन कर दिए। अब ये देखिए यहाँ पे मॉनिटर में ब्लू लाइट जल गया, उसके बाद फिर आएगा गोइंग टू स्लीप। ये देख सकते हैं गोइंग टू स्लीप आ रहा है और सिस्टम में लाइट नहीं आ रहा है। ये देखिए पावर स्विच ऑन करने के बाद भी पावर ऑन नहीं हो रहा है। तो इसमें पावर क्यों नहीं आ रहा है? यहाँ पे पावर आता तो लाइट भी जलता है। ये ग्रीन लाइट जो दोनों सिग्नल दिया हुआ है, ये लाइट जलता है, तो लाइट भी नहीं जल रहा है। तो अभी देखते हैं इसमें जो प्रॉब्लम है वो कहाँ से आ रहा है, पहले चेक कर लेते हैं उसके बाद। तो ये सिस्टम को सबसे पहले डाउन करते हैं, मतलब इसको खड़ा है, इसको थोड़ा सा नीचे की ओर लेटा देते हैं। अब इसका जो है यह स्क्रू खोल लेना है और इसका कवर को हटा देना है। कवर हटाने के बाद ये देखिए कवर हटा दिए हैं। अब एक एक करके वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, तभी समझ में आएगा। अगर आपके सिस्टम में भी ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आप इसे अपने घर बैठे ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अंधेरा दिख रहा था, इसलिए फ्लैश लाइट भी ऑन कर दिया है। यहाँ पे जो SMPS का जो वायर है, ये 3 वायर है। फर्स्ट ये हो गया, फर्स्ट वायर ये भी कनेक्टेड है। सेकंड वायर ये है, ये भी कनेक्टेड है। और थर्ड वायर जो है यहाँ प्रोसेसर फैन के पास लगा हुआ है। तो इसको स्विच टाइप का है, इसको स्विच टाइप के थोड़ा सा स्विच पुश कर देना है इसको और इधर की ओर स्लाइड कर लेना है, तब ये कनेक्शन प्रॉपर दिखेगा। ये देख सकते हैं कनेक्शन। तो इसमें पावर क्यों नहीं आ रहा है? तो सबसे पहले इसका हम क्या करेंगे, SMPS का जो कोड है वो SMPS का कोड एक एक कर कर सबको निकालना है। फर्स्ट सेकंड, इसमें थोड़ा सा पुश करने वाला स्विच दिया होता है। ये देखिए ये जो है ना स्विच, सेकंड वायर और थर्ड वायर जो है यहाँ पे लगा हुआ है। तो इस वायर को तीनों को हम बाहर निकाल दिए जो SMPS से है। तो फर्स्ट प्रॉब्लम जो है मैंने SMPS से मुझे लग रहा है, क्योंकि जब भी मैंने इसका पावर केबल कनेक्ट किया तो जो हल्का स्पार्क का आता है या डिसकनेक्ट किया तो हल्का स्पार्क का प्रॉब्लम आता है, वो आया। तो चलिए इसको पहले अब रीसेट करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि पावर रहते हुए भी इसमें पावर थोड़ा एब्जॉर्ब कर लेता है। तो सब कनेक्शन को निकाल कर इसको एक बार सिस्टम को 1-2 बार पावर बटन प्रेस कर लेना है। अब उसके बाद एक एक कर कर पूरा लगा देना है। एक एक करके जो भी था केबल जैसे जैसे निकाले थे बिल्कुल वैसे वैसे लगा देते हैं इसमें केबल। ये देखिए केबल जैसे जैसे निकाले थे सेम वैसे ही लगाना है केबल को। ये केबल बिल्कुल ध्यान से देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो ये केबल लग चुका है। एक और जो है मेन केबल जो होता है ये होता है, वो भी मैं यहाँ पे बिल्कुल आपको दिखाऊंगा। ये वायर से नहीं दिख रहा है फिर भी मैं दिखाऊंगा आपको। ये देखिए अब आपको यहाँ पे बिल्कुल क्लियर दिखेगा कि केबल यहाँ पे लगता है। अब इसको एक बार वो पावर प्रेस करेंगे, केबल अनप्लग, पावर केबल अनप्लग है, उसके बाद पावर प्रेस करेंगे। SMPS में भी कुछ पावर एब्जॉर्ब हो जाता है। तो इसको एक बार 30 सेकेंड तक प्रेस करके रखेंगे। उसके बाद इसको अब इसका जो है पावर केबल, पावर कोड SMPS में कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे
ये कोड मैंने कनेक्ट कर दिया है। अब इसको लाइट को जो ऑन किए होते हैं, देखिए कनेक्ट करने के बाद ये जो मदरबोर्ड में ग्रीन लाइट है वो ग्रीन लाइट शो होने लगा, मतलब ग्रीन लाइट जलने लगा। अब ये देख सकते हैं सिस्टम ऑन हो चुका है। और ये देखिए अब ये सिस्टम ऑन हो गया है। और ये देखिए डायरेक्ट ये बंद हो गया था कुछ प्रॉब्लम की वजह से, तो अब ये सिस्टम ठीक हो चुका है। तो वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं।